ज्ञान उधति अरु ज्ञान घन सदगुरु शंकर रूप नमो नमो बहुबारही सकल सपूजन भू। देशवासियों को मेरा हार्दिक अभिनंदन। परमार्थ के भाव से भैंस जतनावली के मतानुसार जो उल्लेख और किया गया है किस रोग के लिए, यह है काश संहारक भैरव रस। काश संहारक भैरव रस अर्थात भीषण पुराना से पुराना खांसी के लिए यह अचूक महाऔषध है। अकाट्य आपके प्राचीन आदि विद्वान वैद्यगणों ने कि आने वाला पीढ़ी से लाभ लेंगे, वह ज्ञान आपको शास्त्र में लिख करके गए हैं। ऐसे महापुरुषों का शब्द का उल्लंघन करने का आपके पास कोई अधिकार नहीं है, क्योंकि आप सोच सकते हैं कि आप छल कपट परपन से आपका मस्तिष्क भरा है और आपके महापुरुषों में सतोगुण सदाचार का पालन सतोगुण में रहते थे, दीर्घायुमान, निरोगमान, आरोग्यवान और परमार्थ के भाव को रखते थे। अभी की तरह छल कपट प्रपंच धोखाधड़ी से पैसा कमाने की दृष्टि से उसने नहीं लिखा। उन्होंने आपके परमार्थ के भाव से लिखा, इसलिए वह पूजनीय है, परम पूजनीय है, परम आदरणीय है, परम सम्मानीय है। अतः इनका क्या कम्बाइनेशन है, वो कम्बाइनेशन में कोई ज्ञान को गुप्त नहीं रखना चाहता हूँ, अपने देश के हित के लिए निस्वार्थ भाव से प्रदान करना चाहता हूँ। कहे संत का जो है संगति सुसंगति का सुप्रभाव है। कहा हमारे गुरु महाराज ने कहा, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, अपर पीड़ा शम नहीं अधिमाई। निस्वार्थ भाव से जो सेवा करते हैं उससे बड़ा कोई धर्म नहीं है। इसलिए देश के हित के लिए स्वस्थवान रहे, निरोगवान रहे, आरोग्यवान रहे, दीर्घ आयुवान रहे, बहुभोजी बलवान रहे, यही हमारी कामना है। धनवान हो जाएं, छल कपट छारी तैयारी करने के लिए सिर्फ धनवान हो जाए। धन से आपको सुख नहीं मिलेगा। उदाहरण लीजिए, जैसे बहुत आप धन बटोर लिए, छल कपट छारी दलाली कलाली छलाली धोखाधड़ी से कर्म कुकर्म कर करके धन बटोर ले। उदाहरण देते हैं आपको, इसका आपको कोई जवाब है तो बोलिएगा। धन बटोर लिए, अब पेट धात आपका गिर रहा है, धातु पतला होकर के गिर रहा है, तो क्या धन ये 5 किलो सोना ले लेने पर धातु रुक जाएगा? उसमें कसा कसा चीज खाइएगा। आप किसके ऊपर मान लीजिए किसी को प्यास लग जाए, उसको पानी नहीं दे करके सोना दीजिए, चांदी दीजिए, मकान दीजिए, दुकान दीजिए, 50 गज जमीन दीजिए, प्यास बुझ जाएगा? वो संतुष्ट हो जाएगा? आपका वहाँ से कोई बुद्धि नहीं चलेगा, उसको पानी ही चाहिए। यह प्रकृति द्वारा बनाई गई यह तन है, इसको सुरक्षित सुव्यवस्थित सुदृढ़ रखने के लिए आयुर्वेद सर्वश्रेष्ठ सर्वोत्तम सर्वोपरि रसायन है। इससे विरक्त होकर के हम अल्प आयुवान रोगाग्रस्त शारीरिक दृष्टि से दुर्बल होते चले जाएंगे। जैसा कि आज आप देख रहे हैं, 60 पर रह कर 40 में को पाठ पूजा सही नहीं है, घर घर में चीनी घुस गया, शुगर बीमारी, बीपी घेर लिया, दमा छोड़िए नहीं रहा है, कैंसर कोरोना धर से दबोच लिया। और डॉक्टर साहब तो कहते इसका ट्रीटमेंट ही नहीं है। वो जब धत बेकारी का ट्रीटमेंट तो शुगर को ट्रीटमेंट को नहीं करेगा। सर्जरी लेकर के आया है, वो सबको ऑपरेशन नहीं बताता है। सर्जरी का ज्ञान पर गया, सबको ऑपरेशन नहीं बताता है धत बेकारी, है खांसी, है गैस्ट्रिक तो बोलता है ऑपरेशन करो, है बवासीर तो ऑपरेशन करो। क्या खेल कर रहा है? पैसा संयोजन करने के लिए, कमाने के लिए, धन संचय करने के लिए कितना वो जो है गिर गया, उसका वर्णन नहीं किया जा सकता है। ऐसे सब अभी डॉक्टर को पहले भगवान का दूसरा रूप, अभी शैतान का तीसरा रूप समझने लगा हमारे भारत के सज्जन। कहा उसके साथ में ऐसा धोखाधड़ी करता है, क्या कहा जाए। चलिए, आप अपने प्राचीन बुद्धिजीवी ने जो रत्नावली में ज्ञान को संकलित किया, उन्हीं का आप लाभ उठाइए, तभी आपका कल्याण होगा। अन्य तो जो है ना, चिकित्सा के चक्कर में, इलाज के चक्कर में आपका स्वास्थ्य, समय और संपत्ति सब गंवा दीजिए, आयु सब छीन हो जाए। हाँ, तो पुराना खांसी के लिए कौन बताएं? काश संहार भैरव रस। इसका क्या कम माने है? शुद्ध पारा। तो ये पारा कहाँ मिलेगा? बैद्यनाथ दुकान में भी मिल जाएगा आपको, शुद्ध किया हुआ पारा,
शुद्ध गंधक को ला करके घी में भून लीजिएगा, शुद्ध हो जाएगा। आगिन पर तवा लोहा के आगिन में शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, ताम्र भस्म वेदना में मिलेगा। अबरक भस्म, शंख भस्म, शंख को भी जो है गौमूत्र में कर करके कोई ज्ञानी से शुद्ध करने का विधि आप हमसे ये मोबाइल से पूछ सकते हैं, हम बता देंगे। शुद्ध शंख भस्म, सुहागा, शुद्ध सुहागा तवा पर भूंज कर करके शुद्ध हो जाएगा, उसका पानी जल जाएगा। लो भस्म, मरीच, कूट, तालिस पत्र, जायफल और लौंग, प्रत्येक के एक एक कर से चूर्ण को लेकर के सबको एकत्र बारीक पीस ले में, फिर खरल में डालकर मांडुक परनी, भांगरा, निर्गुंडी, निर्गुंडी किसको कहता है? सिंधवार को, निस्वार को। भांगरा किसको कहता है? भमरैया को। समझ लीजिए, ठेठ में भी बता रहे हैं, अभी चालू भाषा में बता दिए हैं, जो कि आपके प्राचीन जीवियों ने तो संस्कृत में लिखा है, इसका हिंदी टीकाकरण किया गया है। तो भांगरा, भमरैया को, निर्गुंडी, समारू को, समालू कहिए, निस्वार कहिए। मकोई, गुम्मा, गुम्मा किसको कहते हैं? ध्रुव को, दुल्फा, दुल्फा जिसको कहता है। गुम्मा, साल पर्णी, ग्रीष्म, सुंदर, शाक विशेष, शाक की तरह होता है। भारंगी, हर्रा और अडूसा, अडूसा हड़वा का जिसको कहते हैं। इन प्रत्येक के पत्तों के एक एक कर्ष परमान रस में भावना दे करके 5-5 रत्ती गोलियां बनावे। यह रस बातज पीतज, मैंने पीस से जो जन्मा, जो बात में बात से जो जन्मा, द्विंदज मैंने दोनों ही से जो जन्मा, और बहुत पुरानी खांसी को इस प्रकार नष्ट कर देता है जैसे सूर्य का प्रकाश अंधकार को दूर कर देता है। इस काल संहारक भैरव रस को संसार की रक्षा के लिए श्री गहनानंद जी ने बड़े यत्न से निर्माण किया है। इसको सेवन करने से अडूसा, सोंठ और कटेरी का क्वाथ पान करना चाहिए। यह विविध प्रकार की खांसी, नाना प्रकार की खांसी, अत्युम श्वास, और जिसका श्वास ऊर्ध्व गति से उल्टा गति से चल रहा है, घना चल रहा है, श्वास दम फूल रहा है, और आरुचि को दूर करता है, एवं बल, वर्ण, कांति वृद्धि करने वाला, बल और वर्ण कांति की वृद्धि करने वाला, पुष्टिदायक, जठराग्नि को दीपन करने वाला यह सर्वोत्कृष्ट महा औषध है। इसको अमल करें, अत्यंत लाभ मिलेगा, इसमें जरा भी संदेह नहीं है। और जो अल्पज्ञानी हैं वो झूठी प्रलाप कर करके आपको बहकाने का कोशिश क्या करेगा, तब क्या कहेगा कि बड़ा बड़ा डॉक्टर भी कह रहे, पूछिएगा कि बड़ा कत्ता कहाँ क्या डॉक्टर है, अमेरिका से 20 लाख 50 लाख रुपया खर्च करके आया, तो 1 करोड़ कमाने के लिए हमको जो है झूठों का चिकित्सा का चक्कर चलवाएगा। है जांच करो, हाउ जांच करो, है हमको खांसी जांच करो, थपड़ा खाया है कि कलेजा खाया, समय और स्वास्थ्य और संपत्ति मुफ्त में बर्बाद करवा देगा। छल कपट, विषयासक्त, जो गुहासक्त है, जो धन संचय करने की कुछ चेष्टा लगाए बैठा है, जिनके दिमाग में धन कामना करने की का है, इट इज ए नेचुरल इफेक्ट। जो 50 लाख रुपया खर्च किया तो 1 करोड़ कमाने के लिए ही वो बुद्धि लगाएगा। एक उदाहरण में दे लीजिए, जब कोई 25 लाख रुपया घूस दे करके दरोगा बना तो 50 लाख कमाने के लिए कतई निर्दोष आदमी कोई फंसा देगा। कब दोषी तो उसको पैसा 5 लाख रुपया घूस दे देगा, निर्दोष आदमी तो देगा नहीं, उसी को फंसा देगा। यह प्राकृतिक क्रिया है, इसमें तो कोई लुका छिपी, इसमें क्या आप कह सकते हैं? कहिए तो हमें अगर यदि 50 लाख रुपया डिग्री खर्च करके करोड़ों में कमाने के लिए बुद्धि हम लगाएंगे ना, बेमतलब का जो है ना मतलब खड़ा कर देंगे। गिरता है धात तो कहेंगे सीटी स्कैन करो, धात गिरने से कमजोरी होता है, जो कि कमर में दर्द होता है उसको कहेंगे नस चिपक गया, उसको सीटी स्कैन अल्ट्रासाउंड पल्ट्रासाउंड करते रहिए। देखते हैं माता बहन को लिकोरिया होता है, कहता बच्चा दानी बाहर करो, घोर आश्चर्य। रज दूषित हो गया तो प्रवाहित हो रहा है, तो उसको रज को परिशुद्ध करने के लिए कसा कसा चीज़, कड़वा चीज खाने के लिए नहीं बता कर करके तो जो है दूसरा तीसरा में विषयांतर होकर के दूसरा तीसरा पाठ पढ़ाने लगता है, अपना क्लास करने लगता है। जैसे घी खरीदने के लिए भूल से आप मच्छर हटा चले जाइएगा तो मछली बेचने वाला क्या कहेगा आपको? आप कहिएगा घी बेचने कि घी 5 किलो है दीजिएगा जरा मछली बेचने वाले को, तो क्या कहेगा आप ये बता दीजिए? वो तो कहेगा घी का तो निंदा करेगा, तो घी का ओरिजिनल मिलता है, तो डलडा मिला रहता है, तब मछली खाइए ना तुरंत एक ताकत होगा। क्या सही बात है? घी वाला ताकत मछली में हो जाएगा, मुर्दा में
हम मांसाहारी जीव हैं, मांस मछली खा करके अपना मांस बढ़ाएंगे, शक्ति बढ़ाएंगे। जब ताकत मांस मछली अंडा गुंडा मुंडा से होते हो तो हमारे प्राचीन बुद्धिजीवी ने तो नहीं बताता। जब हमारा धातु गंदा होकर करके क्षोभित होकर तब न गिरता है, उसको परिशुद्ध करने के लिए दवाएं वैद्यगण चलाते हैं। दूसरा पार्ट में हम बताएंगे रोग किसे कहते हैं, निरोग किसे कहते हैं, और सुखी किसे कहते हैं, और दुखी किसे कहते हैं। फिलहाल आप यह काल भैरव संहारक रस का कम मन से ला करके खाएं और सेवा लें। यही हमारी हार्दिक इच्छा है। जय भारत, जय हिंद, नमस्कार।